मोटो किंग आप लोगों के लिए लेकर आया है सुपर बाइक का वेल्वोट्रॉनिक एग्जॉस्ट। और काम कैसे करता है चलो हम आपको बताते हैं। ये था आपका इसका नॉर्मल आवाज। अब हम आपको वेल्वोट्रॉनिक ऑन करके दिखाते हैं। तो कैसा लगा सुपर बाइक का वेल्वोट्रॉनिक एग्जॉस्ट कमेंट करके जरूर बताना। और जिसे भी ये परचेज करना है वो मोटो किंग पे कांटेक्ट करें।